अभी नानी ने बोला बात करो। ओ बाइट किधर लेके जा रहे हो? बाइट इधर दो पहले। गोश्त का लगेगा मम्मी को। क्या लगेगा? गोश्त का। वो क्या होता है? मसाला उसका वोमिटिंग आ जाती है। ये बात, ये बस समझ, इसको समझ नहीं है ना मामू को, गोश्त का लग जाता है। अच्छा गोश्त का क्यों लगता है? तो आप ये बना के रखो। पहले मेरे को तो गोश्त का क्यों लगता है? जब हम बातें करते हैं फिर हमको गोश्त का लग जाता है, फिर वोमिटिंग आती तो बातें करने से गोश्त का कैसे लगता है? है। जब रोटी खाते खाते रोटी गले पे फंस जाती है। यार आपको इतनी भी नहीं समझ है। अच्छा, ऐसा भी होता कुछ? आपको कैसे पता ये सब? ये मेरी मम्मा ने बताया, क्योंकि मेरी मम्मा मैम है। मैं